everyone, welcome to ANP tutorial. Today's lecture is on Perkin reaction. Please click on the bell button so that you will get notifications, and please like, share and subscribe my channel. Thank you. In this reaction we will discuss about Perkin reaction. Perkin reaction is a condensation reaction. Condensation reaction in which two reactants condense to each other by eliminating small molecule. In Perkin reaction, three things are important. For any reaction, three things are important. What? What are the reactants? What is the reagent? And what will be the product is formed? So, reactants for Perkin reaction is aromatic aldehyde. Aromatic means it should have benzene ring. Aldehyde, CHO group. C6H5, CHO group. It's a one example of aromatic aldehyde. Another reactant is aliphatic acid anhydride. Aliphatic means it should have carbon chain. Acid anhydride functional group, CO hold twice O. Right? Aliphatic acid anhydride. So we have as a reactant for Perkin reaction, aromatic aldehyde, aliphatic acid anhydride. Aliphatic acid anhydride, this is most important thing. You should always remember that acid anhydride should have alpha hydrogen. What is alpha hydrogen? Alpha hydrogen is if any carbon atom which is directly attached to the functional group, and that hydrogen is alpha carbon, and protons or hydrogen is attached directly to the alpha carbon is called alpha hydrogen. That hydrogen which is directly attached to the carbon and to the functional group, that carbon is alpha hydrogen, aur usse jude hue hydrogen is alpha hydrogen. Necessary condition kya hai ki aliphatic acid anhydride ke paas aapke paas at least 2 alpha hydrogen hone chahiye. And reagent kya hona ga? Reagent hai aapka sodium aur potassium salt of acid. Acids hone chahiye sodium aur potassium ke salt. Hum example le rahe hain CH3COONa, sodium acetate, right? Product kya hoga? When reactants condense to each other in the presence of sodium or potassium salt of acid, it gives alpha beta unsaturated acid. Alpha beta unsaturated acid, that means unsaturation is what? Presence of double bond and single bond alternatively. See, this is the functional group. This carbon is alpha, another carbon is beta, and so on, gamma. Alpha and beta should have double bond. Double bond is directly attached to the functional group with the single bond. This is unsaturated acid. So here we look reaction. Reaction is saying Perkin reaction, reactants we have aromatic aldehyde, aliphatic acid anhydride. One reactant, another reactant, it should have 2 alpha hydrogen, right? And in the presence of acid, product alpha beta unsaturated acid. This Perkin reaction says aromatic aldehyde, aliphatic acid anhydride in the presence of salt of acid, sodium salt of acid at 172-180 degree Celsius, the reaction goes for 5 hours and it gives alpha beta unsaturated acid, cinnamic acid and acetic acid. Now we will discuss mechanism. What is the mechanism? This mechanism happened in 5 steps. First step is formation of carbonyl. What is carbonyl? Carbonyl in which carbon has to bear negative charge. जी कैसे बनेगा आपको ये समझना होगा. हमारे पास reagent है sodium acetate. Sodium acetate dissociate होगा ions में anion and cation. This is acetate ion. Negative charge है sodium cation. Positive charge है. Then what will happen? This acetate ion, because it has negative charge, it has the ability to abstract a proton. Proton means H plus. This is acetic anhydride. जो हम necessary condition बता रहे थे कि acetic anhydride के पास at least कितने alpha hydrogen होने चाहिए? 2 alpha hydrogen. तो alpha hydrogen ये पूरा आपका functional group, साथ वाला carbon alpha, और इससे ये 3 hydrogen जो जुड़े हुए हैं ये alpha hydrogen है. तो acetic ion जो dissociate हुआ है sodium salt of acid, acetic ion क्योंकि इसके पास negative charge है, so ये easily इस
H प्लस को प्रोटॉन को एब्स्ट्रैक्ट कर लेगा एंड एसिटिक एसिड फॉर्म बना लेगा. यू कैन सी दिस प्रोटॉन विच फ्रॉम द एसिटिक एनहाइड्राइड इज बीइंग एब्स्ट्रैक्ट बाय द एसिटिक आयन देन फॉर्म द एसिटिक एसिड एंड सब्सिक्वेंटली कार्बन आयन. दिस इज द फर्स्ट स्टेप फॉर्मेशन ऑफ कार्बन आयन. कार्बन आयन कैरीज नेगेटिव चार्ज बिकॉज प्रोटॉन इज एब्स्ट्रैक्ट ओनली. इसके पास कोई भी इलेक्ट्रॉन नहीं है, ये अपने दोनों इलेक्ट्रॉन्स कार्बन पे ही लीव करके जा रहा है. सो दैट इसको हम क्या कह रहे हैं, कार्बन आयन. कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज इज कार्बन आयन. कार्बन आयन आपका फर्स्ट स्टेप में बन गया. नाउ दिस कार्बन आयन जो कि आपका एलिफैटिक एनहाइड्राइड से बना है ये अटैक करेगा कहाँ पर, दूसरे कार्बोनिल ग्रुप पे जो दूसरा रिएक्टेंट है. दूसरा रिएक्टेंट वी हैव बेंजाल्डिहाइड. इट अटैक्स ऑन द कार्बोनिल ग्रुप ऑफ बेंजाल्डिहाइड ऑफ द सेकेंड मॉलिक्यूल. दो रिएक्टेंट थे हमारे पास, एक एरोमेटिक एल्डिहाइड और एक एलिफैटिक एसिड एनहाइड्राइड. एलिफैटिक एसिड एनहाइड्राइड से क्या बना, कार्बन आयन. अब दिस कार्बन आयन विल अटैक ऑन द कार्बन आइटम विच इज न्यू इलेक्ट्रोफिलिक कार्बन. दिस पाई बॉन्ड हैज शिफ्टेड टू द ऑक्सीजन आइटम. देन दिस कार्बन आयन दिस न्यूक्लियोफिलिक रिएक्टेंट कैन अटैक ऑन टू द कार्बन एटम. नाउ व्हाट विल हैपन, दिस प्रोडक्ट इज फॉर्म, एल्कोक्साइगेन इज फॉर्म. एल्कोक्साइगेन इज व्हाट, व्हेन ये आप देख रहे हैं इसमें क्या लिया आपने, ये बेंजाल्डिहाइड है और ये कार्बन और इसी ओ ग्रुप है. आप जानते हैं अगर इस पे डबल बॉन्ड लगा हुआ है तो दीज पाई इलेक्ट्रॉन्स कैन शिफ्ट टू द ऑक्सीजन एटम एंड दिस नेगेटिवली चार्ज कार्बन आयन रिएजेंट इंटरमीडिएट है ये. दिस इंटरमीडिएट अटैक ऑन टू द दिस कार्बन एटम, ये बनेगा आपका एल्कोक्साइड आयन C6H5CHO नेगेटिव. कार्बन ऑक्सीजन नेगेटिव चार्ज, दिस इज एल्कोक्साइड आयन. एल्कोक्साइड मीन्स एल्काइल ग्रुप इज अटैच टू द कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड, आयन बना है. नाउ मीडियम इज एसिडिक. मीडियम क्या है आपका, एसिडिक. क्यों, क्योंकि फर्स्ट स्टेप में कार्बन आयन के साथ आपका क्या बन गया था, एसिटिक एसिड. सो ये वीक एसिड है, ये डिसोशिएट होगा फिर से एसिटिक आयन में और H प्लस आयन देगा. बिकॉज हमें एल्कोक्साइड आयन है, ऑक्सीजन के ऊपर नेगेटिव चार्ज है. सो दीज प्रोटॉन इज एब्स्ट्रैक्ट बाय दिस एल्कोक्साइड आयन. सो दिस इज अ स्टेप थ्री प्रोटोनेशन ऑफ द एल्कोक्साइड आयन. ओके, तो दिस एल्डोल टाइप कंपाउंड इज फॉर्म इन द स्टेप थ्री. व्हाट विल हैपन, आवर डिजायर्ड प्रोडक्ट इज alpha beta unsaturated acid. So you can see we have reached on half of the way of the reaction mechanism. आप देख रहे हैं यहाँ पे सिर्फ COH आना है और this ये पूरा functional group है CH2CHOH, यहाँ पे double bond आना है. तो कैसे आएगा, when we remove this H and OH ion, इसको हम क्या कहते हैं, water molecule को निकलना, that is dehydration. Okay, see dehydration is what, डिहाइड्रेशन होगा, वाटर मॉलिक्यूल निकलेगा, ये H प्रोटॉन और OH, ये अपने H प्लस निकलेगा. तो H प्लस के जो दोनों इलेक्ट्रॉन्स हैं ये आपके यहाँ पर दोनों कार्बन के बीच में बॉन्ड बना लेंगे. राइट, डिहाइड्रेशन हुआ, वाटर मॉलिक्यूल निकली. ये बात आप हमेशा याद रखिएगा, वाटर मॉलिक्यूल इज H प्लस एंड OH नेगेटिव आइंस. राइट, ये आपका डबल बॉन्ड बन गया जैसे आप देख रहे हैं. सी C6H5CH, ये डबल बॉन्ड यहाँ पे बना CH, ये एज इट इज आपने लिखा हुआ है इसको CH CO O CO CH3, डबल बॉन्ड है कार्बन कार्बन के बीच में. तो दिस इज एल्कीनिक कंपाउंड. राइट, अब आपके पास आपका डिजायर्ड प्रोडक्ट क्या बहुत करीब है, आपको क्या चाहिए, अल्फा बीटा अनसैचुरेशन तो आ गया, अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड एसिड, यहाँ पे एसिड ग्रुप आएगा. तो कैसे आएगा, अगर आप सोचें तो यहाँ पर COO, आपको क्या चाहिए, सिर्फ H प्लस आयन चाहिए. और आपको मालूम है कि आपके मीडियम में क्या है, सॉल्वेंट भी है, वाटर भी है, और फिर COCH3 क्या होगा, तो नेक्स्ट स्टेप होगा हाइड्रेशन. तो दिस COCH3 मॉलिक्यूल एलिमिनेट हो जाएगा H2O, H प्लस OH नेगेटिव आयन से. तो सो दीज H प्लस आयन कहाँ पे आ जाएंगे, इधर O के पास आ जाएंगे. तो क्या बना देंगे, ये अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड एसिड एंड OH आयन्स CH3CO OH के साथ अटैच हो जाएंगे, एसिटिक एसिड हो जाएगी. सो दिस इज अ पार्किन रिएक्शन इन विच एरोमेटिक एल्डिहाइड
एंड एलिफैटिक एसिड एनहाइड्राइड जिसके पास अल्फा हाइड्रोजन थे, सॉल्ट था सोडियम सॉल्ट ऑफ एसिड, अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड एसिड बना और एसिटिक एसिड बना। पांच स्टेप में रिएक्शन हुई, सिंपल रिएक्शन है। मैं फिर से आपको एक बार रिवाइज करा रही हूँ, पांच स्टेप में कैसे होगी आपको सिर्फ याद रखना है। हमेशा क्या याद रखना है, ये एसिटिक एसिड सोडियम सॉल्ट और एसिटिक आयन है, तो एसिटिक आयन अलग हो जाएगा, नेगेटिव चार्ज होगा, सोडियम चार्ज होगा। और ये एसिटिक आयन हैज़ दी एबिलिटी, इस प्रोटॉन को एब्स्ट्रैक्ट कर लेगा, कार्बन आयन बनाया, कार्बन आयन जो बना है वो दूसरे मॉलिक्यूल जो कि बेंजल्डिहाइड है उस पर अटैक करेगा, एल्कोक्साइड आयन बनाएगा। अब आपके पास ये रिएक्शन देख करके खुद ही आप समझते चले जाएंगे। नाउ सी ओ ओ नेगेटिव है, अब क्या चाहिए इस पर, एच प्लस चाहिए। मीडियम एसिडिक है, एच प्लस आपके डिसोशिएट हो जाएंगे। वीक एसिड है, इजीली डिसोशिएट होता है, याद रख लीजिए हमेशा। एच आ गए आपका यहाँ पर, एल्डोल टाइप कंपाउंड बना। अब आपको क्या सोचना है, यहाँ पे ये एच और ओ एच निकलेंगे तो डबल बॉन्ड बनेगा, डबल बॉन्ड बन जाएगा, नेक्स्ट स्टेप हो जाएगा आपका डिहाइड्रेशन। वॉटर मॉलिक्यूल निकलेगा, अपने बॉन्ड छोड़ के जाएगा, डबल बॉन्ड बनाएगा। अब यहाँ पे सी ओ एच ग्रुप आएगा, कैसे आएगा, वॉटर में सॉल्वेंट है, एच ओ एच आइंस हैं, ये सी एस थ्री सी ओ ओ एच के साथ ऐड हो जाएंगे, ऐसे के कैसे बनाएंगे, और यहाँ पर एच आ जाएगा आपका डिजायर्ड प्रोडक्ट अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड एसिड। देखिए आपने ये पूरी रिएक्शन चंद मिनटों में, फ्यू मिनट्स में लर्न कर ली। अगर आप इसको हमेशा याद रखें, रिएक्टेंट रिएजेंट और प्रोडक्ट याद रखें, किससे क्या बना है, कहाँ पे ये अटैक कर रहा है, फिर उसके बाद क्या कंडीशन है, अच्छा दिमाग में रखें कि आपका प्रोडक्ट क्या बना है, हमें क्या आगे थिंक करनी है। रटना नहीं है, आपको समझना है, समझ के लर्न करना है, स्टेप्स को अपने दिमाग में रखना है, राइट। एल्कोक्साइड आयन बना, अच्छा प्रोटॉन भी है, एल्डोल बन गया, डिहाइड्रेशन हो गया, डिहाइड्रेशन हो गया। डिहाइड्रेशन आप लोग समझते हैं, डिहाइड्रेशन का मतलब क्या होता है, वॉटर मॉलिक्यूल का निकलना। वॉटर मॉलिक्यूल निकलेगा क्योंकि हमें डबल बॉन्ड भी बनाना है, डबल बॉन्ड भी बन गया, एसिड भी बन जाएगा, क्यों, क्योंकि सी ओ सी एस थ्री को यहाँ से निकलेगा, ये आपका डिजायर्ड प्रोडक्ट बन गया हाइड्रेशन। देखिए आपने चंद ही मिनटों में ये रिएक्शन सीख ली। अगर आपको ये अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब, एक लाइक का बटन तो दबाने को बनता ही है। थैंक यू सो मच।